Hey, good evening everyone. Welcome to one key sessions. So who is going to let me know what was the topic you studied in the last session? Permutation and combinations. I think we started binomial theorem, is it so? I think there are some mixed students. There are some students from Hindi batch also, is it so? Yes, ma'am. Okay. So Neha, in the last session, we had just done the basics of binomial theorem. So we are just moving ahead with that only. Clear, bachcho? Sabko clear hai? Yes, ma'am. So humne last session mein Pascal triangle padha tha, expansion we have done. Then we have worked upon that. We will work upon middle term, and independent term. General term we have done. Remember, everyone. Yes, ma'am. Okay. So for either you have to find general term, middle term, or independent term. So you just have to find the general term. That means x plus y raised to power n, if you're having, then tr plus 1 must be equals to ncr x raised to power n minus r y raised to power r, bacho. Clear? So if you're working upon the constant term or the independent of x, it means power of x, it must be zero. So if you're having the term 1 plus x raised to power n, so question is asking the general term, or you're saying the term which is independent of x. It means you will find the coefficient of x raised to power 0. Hanji bacho, kya ye baat sabko clear hai? Ki bhai agar aapko general term, आपको इंडिपेंडेंट या कॉन्स्टेंट टर्म निकालनी है तो आप क्या करोगे दिया? आप जनरल टर्म लिखोगे और उसमें एक्स की पावर जीरो से आर की वैल्यू निकाल लोगे बच्चों? यस मैम. लेट्स सी हाउ टू वर्क अपॉन दैट. लाइक दिस इज अ क्वेश्चन. दे सेड द कॉन्स्टेंट टर्म इन द बाइनोमियल एक्सपेंशन इज 405. क्लियर? इट मीन्स लेट्स एक्सपेंड दिस टर्म. लेट्स राइट द जनरल टर्म. टी आर प्लस 1 इज इक्वल्स टू 10 CR root x raised to power 10 minus R minus K upon x square raised to power R. Clear? Clear everyone? Yes ma'am. Okay. So what we can do? We can say 10 CR x raised to power 10 minus R by 2 minus K raised to power R x raised to power minus 2R, bachu. So what's the power of x? X power is 10 minus r by 2 minus 2r. It means 10 minus 5r by 2. This should be equals to 0. So r should be 2. Is it clear? Kya sabko baat clear hai ki r 2 kaise aayi? Yes ma'am. Sabko clear hai. To question ne pucha hai iska constant term. It means x sari chhod do. So 10c2 k की पावर 2 जो है वो 405 के बराबर है बच्चों. Yes, 10 फैक्टोरियल 8 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल k इक्वल टू 405. सो 10 इनटू 9 डिवाइडेड बाय 2 k स्क्वायर इज इक्वल्स टू 405. 2 5 द 10 5 8 द 40 5 1 9 9 द 81. सो k स्क्वायर इज इक्वल्स टू 9. सो k इज 3. Yes, हाँ जी बच्चों, क्या सबको क्वेश्चन क्लियर है? किसी को भी डाउट है? Oh, ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है जी. कांस्टेंट टर्म के बेस्ड है और इसमें आपको एग्जैक्टली काम क्या करना था, जनरल टर्म पता होनी चाहिए थी. जैसे ही मेरे को उन सब चीजों पे वर्कआउट हो गया, मैंने उन सब चीजों पे काम कर लिया, तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था जो मेरे को 2020 में आया था. क्लियर है? ठीक है ना. आपको पता है कि भाई आपको काम करना है, मुझे काम नहीं करना है. अब आपको ये क्वेश्चन दिख रहा है सबको? ये करंट 2023 यानी कि जो लास्ट ईयर सेशन हुई थी जेई, उसमें आया था टर्म विदाउट एक्स. इट मींस इंडिपेंडेंट की बात कर रहे. तो कितने बच्चों को टाइम दो इसको सॉल्व करने के लिए? कितने लोग रेडी हैं? हैंड्स अप कर लो. ठीक है,
टेक योर टाइम बच्चे सॉल्व करिए फटाफट. तो एक आंसर आया वन. किसी और का ओके रौनक का भी वन आया. अच्छा किसको डाउट है हैंड रेज कर लो. हु इज हैविंग डाउट दे कैन रेज देयर हैंड. किसी को नहीं है. नेहा को है ओके. और कोई अरे आराम आराम से क्यों फटाफट से हैंड रेस कर दो भी मेरे को डाउट है. ठीक है तो दिया नेहा ध्यान से फोकस करिए बच्चों कि आपको जो डाउट है आपको क्या करना था. आपको इसके लिए जनरल टर्म लिखनी थी बच्चे साथ साथ बोलते रहिए. टी आर प्लस वन कितना बनेगा. अब बोलोगे 22 सी आर एक्स की पावर 2 बाय 3 उसकी पावर 22 माइनस आर और अल्फा बाय एक्स क्यूब की पावर आर. एग्री बच्चों. अगर इंडिपेंडेंट करना है तो एक्स की पावर 44 माइनस 2 आर बाय 3 और माइनस 3 आर. ठीक है जी. जाने कि आपके पास 44 माइनस 11 आर बाय 3 जो है आपको जीरो के बराबर करना था तो बच्चों आर 4 आ गई. क्या यहां तक किसी को डाउट है. हां जी गर्ल्स. नो मैम. ठीक है तो अब आप क्या करो. बस आपको क्या करना है 22 सी 4 करना है अल्फा की पावर 4 करना है. वो किसके बराबर है 7315 के. ठीक तो 22 इंटू 21 2019 राइट डिवाइडेड बाय 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 1 अल्फा की पावर 4 जो कि 7315 के बराबर है. राइट बच्चों. ठीक है ना. 4 5 द 20 2 11 3 7 का 21. तो जब आप करोगे तो आपके पास इसको मल्टीप्लाई करना है 11 इंटू 7 इंटू 5 इंटू 19 जो है अल्फा की पावर 4 इज इक्वल टू 7315. अब आप काटा काटी कर लो. अगर मैं देखूं कि ये 11 पे जा रहा है तो 11 6 है 66 उसके बाद 7 6 है 60 हाँ तो 11 6 66 11 6 11 5 इतना ही बनेगा बच्चों. अब ये 5 पे भी जाएगा 5 1 द 5 5 3 द 15 5 3 द 15 राइट. 7 पे जा रहा है 7 1 द 7 7 9 द 63 19 से कट गया. तो अल्फा की पावर जो है 4 1 के बराबर है राइट. तो अल्फा 1 आ जाएगा डियर. यस मैम.
किसी को भी कंफ्यूजन, एनीवन जिसको इस लैंग्वेज से कंफ्यूजन थी वो हैंड रेस कर लीजिए कि भाई मेरे को टोटल इंग्लिश में बता दीजिए. हाँ जी स्टूडेंट्स बताइए. Yes, friends. Any doubt till there? किसी को भी यहाँ तो कोई डाउट है तो बताओ. No, ma'am. सबको क्लियर है? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, great. So ready for the next? क्लियर है? चले आगे. अब देखिए कहते हैं मिडिल टर्म इन द बाइनोमियल एक्सपेंशन. अब कितने लोगों को पता है हमने करा था कि अगर जो मेरी पावर है, इफ द पावर इज इवन, अगर पावर इवन है तो उसके पास ऑड नंबर ऑफ टर्म्स होंगी. ये सुनो. यस मैम. अगर उसके पास ऑड नंबर ऑफ टर्म्स होंगी इसका मतलब आप बोलोगे कि n बाय 2 प्लस 1 कर लीजिए, वो मेरी मिडिल टर्म आएगी क्योंकि ऑड नंबर ऑफ टर्म्स के पास एक ही मिडिल टर्म होगी. एग्री? यस मैम. और अगर मेरी पावर, इफ द पावर इज गोइंग टू बी ऑड, तो टर्म्स कितनी हो जाएंगी? टर्म्स इवन हो जाएंगी. अगर टर्म्स इवन हो जाएंगी तो यहाँ से क्लियर कट पता चल गया कि इसके पास दो मिडिल टर्म्स होंगी. वो कौन सी होंगी? n प्लस 1 बाय 2 एंड एन प्लस वन बाय टू प्लस वन टर्म. एग्री? क्लियर है? यस मैम. किसी को भी डाउट? नो मैम. देखिए फाइंड द मिडिल टर्म्स इन द एक्सपेंशन. बच्चे ध्यान से देखिए, पावर कितनी है? 7, जो कि ऑड है, तो इसके पास टर्म्स कितनी हो जाएंगी? 8 हो जाएंगी, जो कि इवन है. तो 2 मिडिल टर्म्स लाई करेंगी. यस मैम. तो एक तो 8 बाय 2, दूसरी 8 बाय 2 प्लस 1 हो जाएगी, यानी कि फोर्थ एंड फिफ्थ टर्म जो है वो मिडिल होएगी. यस मैम. क्लियर? और अगर मुझे T4 लिखना है तो मैं क्या लिखूंगी? मैं लिखूंगी 7C3 5X की पावर 4 माइनस 7Y की पावर 3. इन द सेम वे अगर फिफ्थ टर्म लिखनी है तो 7C4 5x की पावर 3 माइनस 7y की पावर 4. राइट और नॉट? यस मैम. क्लियर टू ऑल? एनी कंफ्यूजन? तनिषा, रौनक, रितिक, शिवरम? नो मैम. नो मैम. सो टेक योर टाइम एंड फाइंड द मिडिल टर्म इन द एक्सपेंशन. देखिए रौनक का आंसर आ गया, बाकी सब बताइए. ओके, लोहित का भी आया. ग्रेट. सो लोहित, हाउ मेनी मिडिल टर्म्स आर देयर? 1 or 2? 1 मैम. ओके, सो सबसे पहले आपने फोकस करा होगा पावर इज 10, राइट? तो टर्म्स कितनी होंगी? 11 होंगी, जो कि ऑड है. तो एक मिडिल टर्म होगी, तो 10 बाय 2 प्लस 1 होगी मिडिल टर्म बच्चों. तो इट मींस 6 मिडिल टर्म होगी. अगर 6 मिडिल टर्म है तो T6 का फॉर्मूला क्या लिखेंगे? 10C5 एक्स की पावर 5 1 अपॉन एक्स की पावर 5 बच्चों. ये कैंसिल हो गया तो आपका 10C5 आंसर आएगा डियर बच्चा पार्टी, यानी कि ऑप्शन बी. यस मैम. यस मैम. क्लियर टू ऑल बॉयज एंड गर्ल्स? यस मैम. ठीक, तो नेक्स्ट क्वेश्चन विजिबल है? विजिबल है? ये स्केयर है, ठीक है? तो
take 2 minutes of time and solve this question. Ready? तो आंसर्स मिल रहे हैं. रौनक का आंसर आ गया, अनु, अनुज, अनुराग, आर्यन, आदित्य. So, बच्चों मैं कराऊं? Yes, ma'am. तो आपको इसका मिडिल टर्म देखना था. तो 11 है तो आपको पता चल गया कि ओड कितनी है. 11 है तो इसकी मिडिल टर्म कितनी होगी? 6 मिडिल टर्म होगी. तो अगर T6 का फॉर्मूला लिखेंगे तो 10C5 1 अपॉन x की पावर 5 x साइन की पावर 5, राइट? तो आपके पास 10C5 सिर्फ साइन की पावर 5 x बचा, जो कि आपने बोला 63 अपॉन 8 के बराबर है. 10C5 को आप लिख सकते हो 10 फैक्टोरियल 5 फैक्टोरियल 5 फैक्टोरियल इंटू साइन 5x, जो कि 63 अपॉन 8 के बराबर है. तो 10 इंटू 9 इंटू 8 इंटू 7 इंटू 6 डिवाइडेड बाय 5 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 1, राइट? इंटू साइन पावर 5x, जो कि 63 बाय 8 के बराबर है, राइट और नॉट? 5 टू द 10 गया, 4 टू द 8, 3 थ्री द 9, राइट बच्चों? क्लियर है ना? यस मैम. 7 9 the 63, 3 3 the 9, 3 2 the 6, right? तो इसका मतलब साइन की पावर 5x जो है वो 1 upon 2 की पावर 5 के बराबर है. तो साइन x जो है वो 1 upon 2 के बराबर आया, right? इसका मतलब जो x है वो
30 डिग्री के बराबर आ गए, तो अब बस क्या करोगे, वैल्यू पुट कर दोगे। अगर x 30 डिग्री है तो आप बोलोगे कि 6 × 1/4 + 1/2 − 2, तो 3 × 2, 3/2, 4/2, तो 4/2 − 2, तो 0 आंसर आ रहा है सबका। यस मैम। किसी को भी डाउट है 0 आने में? यस अवनी, वंश, वत्सल, शिवरम, सबको क्लियर है? ओके दैट्स ग्रेट। किसी को भी कंफ्यूजन है मिडिल टर्म में? नो वन? देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजिबल? सबको विजिबल है? रेडी टू अटेम्प्ट? तो मेरे पास कुछ आंसर्स आए हैं और मेरे पास आंसर आया है तनिषा का, तनिषा ने आंसर बोला है 1। बाकी हो गया क्या? वेट करूं? दो मिनट लीजिए और सॉल्व करिए, बताइए फिर मुझे। हाँ जी डन। क्या कहते हो? किसी को हेल्प चाहिए? हाँ जी चाहिए हेल्प?
अच्छा तो देखिए अब क्या करोगे, रेशो कोफिशिएंट ऑफ मिडिल टर्म, इसकी एक्सपेंशन की मिडिल टर्म कौन सी होगी? आप बोलोगे मिडिल टर्म जाने की इसकी जो होगी, इसकी मिडिल टर्म एक होगी और वो किसके बराबर होगी, 20/2 10 11th होगी। तो इसकी मिडिल टर्म कौन सी हो गई, 20c10, बस x की पावर 10 आ जाएगा बच्चों, कोफिशिएंट तो इतना ही बना और इसमें इवन टर्म्स है राइट, तो इसमें कितनी होंगी, 2। तो आप बोलोगे कि इसकी एक तो 10th हो जाएगी और एक 11th हो जाएगी, ऐसा ही सोचोगे। तो 19c10 19c9 प्लस 19c10 इन दोनों के कोफिशिएंट को ऐड कर दो। अब इनकी क्या पूछी है, रेशियो। तो 20c10 डिवाइडेड बाय 19c9 प्लस 19c10। अब किस किस को फॉर्मूला याद है कि चीनू मैम ने हमें सिखाया था, NCR प्लस NCR माइनस 1, अगर ऐसा दिखे तो N प्लस 1 CR होता है, याद आया किसी को, हैंड रेस करके बताओ। तो 20c10 डिवाइडेड बाय 20c10 कैंसिल हो गया तो आंसर 1 आएगा बच्चों, है ना। जिसको तो फॉर्मूला आता था उसके लिए तो चीजें बहुत आसान थी, अदरवाइज बैठ के सॉल्व करते रहो, क्लियर है, इट वर्क्स फॉर एवरीवन? यस मैम, यस मैम। ठीक है, तो हमने कुछ चीजें सीखी आज, आप लोगों ने दो चीजों पे वर्कआउट करा, एक आपने करा मिडल टर्म पे और एक आपने करा इंडिपेंडेंट टर्म पे, राइट ना, एक आपने मिडल टर्म पे करा और एक इंडिपेंडेंट टर्म पे करा। तो आपको मैं कुछ क्वेश्चन दूंगी, सबसे पहला क्वेश्चन मेरे पास है कि आपको बतानी है टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स, क्लियर, टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स। ठीक, तो आपके पास स्टेटमेंट है कि आपके पास है एक्स की पावर 1/3 प्लस 1/2x की पावर 1/3 और इस सारे की पावर है 18, रेडी? Yes, done. मतलब मुझे ऐसा नहीं है कि भाई बहुत टाइम, मतलब मैं नहीं दूंगी, मैं दूंगी, मेरे को चाहिए कि आप लोगों को आ जाए, जितना पढ़ो उतना एटलीस्ट आ जाए, ताकि जब हम प्लस टू में मिले तो आपको बेसिक कंसेप्ट सारे आते हो, समझ आई ना बात। तो जितने लोग यहाँ पे बैठे हैं हैंड रेस करके बता दो कितने लोग सीखना चाहते हैं, और मैं उनके लिए वेट करूंगी कि भाई हाँ हर बच्चे को आ गया या नहीं, सिंपल सी बात है, दैट्स वंडरफुल, क्योंकि अल्टीमेटली अगर मुझे बेसिक आएगा तभी तो प्लस टू में जाके एडवांस पढ़ूंगी ना, क्या कहते हो, सही बात बोली? Yes, ma'am. अब जितने क्वेश्चंस करेंगे उनको अच्छे से प्रैक्टिस करो, हर बार आपको बोलती हूँ कि भाई यहाँ से करने के बाद एनसीईआरटी जरूर सॉल्व करो, क्योंकि जब प्लस टू में मिले तो हमें एनसीईआरटी लेवल तो आता ही हो अच्छे से। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद मुझे बता देना, जिसका नहीं होता थम्स डाउन कर देना।
Tanisha answer hai. Rest everyone ready? जिसका हो गया वो इंडिपेंडेंट के बेस्ड ही हम बात करेंगे सबसे पहले. उसके लिए सेकंड क्वेश्चन है x स्क्वायर प्लस 1 अपॉन x उसकी पावर 9, राइट. थर्ड क्वेश्चन है जो इंडिपेंडेंट पे काम कर रहे हैं अभी, ठीक है जी. उनके लिए थर्ड क्वेश्चन है x माइनस 1 अपॉन x की पावर 14. फोर्थ क्वेश्चन है 3 बाय 2 x स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 3x इसकी पावर 6. एंड फिफ्थ है x क्यूब माइनस 1 अपॉन x सारे की पावर 12. हां जी बच्चों, फर्स्ट वन डन. देखो जिनसे नहीं हुआ उनको करना क्या था, सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रही हूँ फर्स्ट का. जिनसे नहीं हुआ उनको क्या करना था, उनको इसका जनरल टर्म लिखना था. तो 18cr x की पावर 18 माइनस r बाय 3 प्लस इनटू 1 बाय 2 x की पावर 1 बाय 3 उसकी पावर r, राइट बच्चों. तो x की पावर्स को इकट्ठा करा तो 18 माइनस r बाय 3 माइनस आर बाय 3 ऐसा ही लिखा जाएगा. तो इसका मतलब 18 माइनस 2 आर बाय 3 इज इक्वल टू 0. तो r की वैल्यू 9 आई. क्या कहते हो, इतनी आई है? यस मैम. तब आपसे इंडिपेंडेंट पूछे तो x छोड़ दीजिए तो आपके पास बचा कितना, 18c9 1 अपॉन 2 की पावर 9. क्या यही आंसर आया है? मेरे को यही तनिषा ने भेजा था आंसर. क्या कहते हो, बाकी सब एग्री? हाँ जी रौनक, 14c7 कैसे आया बच्चे? थर्ड का है. ओके ठीक है. तो फर्स्ट वन सबका डन. जिनका फर्स्ट हो गया है वो सेकंड पे वर्कआउट करिए, थर्ड पे करिए. फोर्थ फिफ्थ को अपने के लिए होमवर्क छोड़ लीजिए. फर्स्ट थ्री क्वेश्चंस कर लीजिए, लेट मी नो. मैम थर्ड क्वेश्चन का पावर क्या लिखा है? थर्ड क्वेश्चन का पावर है x माइनस 14. हाँ जी, तो हैंड रेस करके बता दीजिए जिनके तीनों के तीनों क्वेश्चंस हो गए. ओके लोहित डन, रौनक डन, अच्छा जिसको डिफिकल्टी फेस हो रही है. देखो सेकंड पार्ट आपके पास था x स्क्वायर प्लस 1 अपॉन x रेज टू पावर 9, राइट बच्चों? यही था सेकंड क्वेश्चन? यस मैम. तो इसको कैसे करेंगे बच्चे? अब आप देखिए कि इंडिपेंडेंट जनरल टर्म लिखिए. क्या लिखोगे? 9cr x स्क्वायर की पावर 9 माइनस r 1 अपॉन x की पावर r ऐसा ही लिखा होगा. फिर x की पावर्स को इकट्ठा कर लीजिए, x रेस टू पावर 18 माइनस 2r माइनस r, ठीक है ना. दिस शुड बी जो इसकी पावर है, यानी कि 18 माइनस 3r दैट मस्ट बी 0.
सो आर शुड बी सिक्स डियर बच्चा पार्टी, तो मेरे टर्म क्या बन जाएगी, नाइन सी सिक्स, नाइन फैक्टोरियल, थ्री फैक्टोरियल, सिक्स फैक्टोरियल, इट मीन्स नाइन इंटू एट इंटू सेवन डिवाइडेड बाय सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, टू फोर जा एट, तो आपके पास जो आंसर आया वो 84 आया बच्चों. यस मैम. थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन आप लोगों के पास था x माइनस वन अपॉन x रेज टू पावर 14, तो आप इसको क्या लिखोगे, 14 सी आर x रेज टू पावर 14 माइनस आर माइनस वन अपॉन x रेज टू पावर आर, राइट. तो x की जो पावर है वो 14 माइनस टू आर हो गई, जिसको आपने जीरो करा तो r की वैल्यू 7 आ गई, तो जो आपका आंसर है वो माइनस 14 सी 7 बना होगा डियर बच्चा पार्टी. Yes, ma'am. सबको क्लियर है, कोई भी डाउट फर्स्ट थ्री में, एनी कंफ्यूजन, क्लियर. फिर हम बात करेंगे मिडल टर्म्स के, ठीक है ना, किस पे बात करेंगे, मिडल टर्म में. अगर अब आप लोगों के पास क्वेश्चन है कि आपको फर्स्ट क्वेश्चन आपको मिडिल टर्म बतानी है x प्लस वन अपॉन x रेज टू पावर 4 की, सेकंड आपको बतानी है 1 अपॉन 2 a प्लस 1 अपॉन 3 b रेज टू पावर 8 की, थर्ड आपको बतानी है 3 माइनस x क्यूब बाय 6 सारे की पावर 7, ठीक. हां जी क्लियर है, तीनों क्वेश्चंस क्लियर है. मैम इवन नंबर के पावर में कौन कौन से मिडिल टर्म्स होते थे n by 2 वाले फॉर्मूले, एक तो n plus 1 by 2 और एक और, नहीं नहीं रौनक, अगर इवन नंबर ऑफ, अगर पावर इवन है तो ओड टर्म्स होंगी, तो पावर इवन जो है उसी के बाय 2 प्लस 1 कर लीजिए, ठीक है. अच्छा अगर ओड है तो उसमें प्लस 1 बाय 2 कर लीजिए. यस बच्चों डन.
कर रहे हो अभी? ओके Yes, friends. Ronak said done, right? Aditya done. So very first, जब आप check करेंगे first में तो आपके पास power or even है तो कितनी terms होंगी odd. तो इसकी जो middle term होगी बच्चों वो कौन सी होगी? वो 4/2+1 हो जाएगी, जाने की third middle term होगी. तो T3 लिखने के लिए मैं लिखूंगी 4C2 x raised to power 2 1 upon x raised to power 2, जाने की मेरी टर्म 4C2 आ जाएगी, राइट. सेकंड के लिए अब जो मिडिल टर्म होगी वो 8/2+1, जाने की कौन सी हो जाएगी? फिफ्थ हो जाएगी बच्चों. तो 8C4 1 upon 2 की a raised to power 4 1/3b^4, राइट बच्चा? यस मैम. थर्ड पावर 7, यानी कि अब आपकी जो मिडिल टर्म है वो दो बनेगी रौनक. टू मिडिल टर्म्स आर देयर, सो दे विल बी 8/2 and 8/2+1, यानी कि फोर्थ एंड फिफ्थ टर्म जो है वो मिडिल बनेगी. अब मैं टी फोर लिख लूंगी तो मेरे पास आ जाएगा 7C3 3^4 - x³/6^3, राइट? यस. ओके, तो सब एवरीवन नाउ मस्ट नो द कॉन्सेप्ट ऑफ मिडिल टर्म एंड इंडिपेंडेंट टर्म्स. सबको क्लियर है? ठीक है. हाँ जी दिया, बोलिए मैम. वो बाय मिस्टेक हो गया. ओके, तो अगर ये वाला कंसेप्ट हम लोगों को क्लियर है तो अगली चीज बात करते हैं. कभी किसी और कोफिशिएंट का भी निकालना आ जाता है माइंड. सो लेट्स से आपके पास आ जाए कि टर्म निकालनी है, टर्म इन्वॉल्विंग जिसके पास क्या होगा, एक्स रेस टू पार 5 होगा. कौन सी एक्सपेंशन में? x-1/(x^11). सॉल्व करेंगे सब लोग.
लो जी सो आई गॉट द आंसर फ्रॉम रौनक तनिषा एंड आदित्य. रेस्ट बताइए बच्चों हाउ मे आई हेल्प यू. बताइए बताइए. यस बच्चों डन. Yes, students done. Okay, so let's have a look how to solve this question. We need to find the coefficient of term involving x raised to power 5. So you need to just write down the general term. That means tr plus 1 must be 11cr x raised to power 11 minus r minus 1 upon x raised to power r, right dear? Yes or no? Yes. Right now? So, जब आप ऐसा लिखेंगे तो आपको क्या करना है x raised to power 5 का दिखाना है तो आप इसका कॉफिशियंट कंपेयर करिए x की पावर्स को कंपेयर करिए. दैट मीन्स 11 माइनस आर माइनस आर मस्ट बी इक्वल्स टू 5. सो 11 माइनस 2r मस्ट बी इक्वल्स टू 5. 2r must be equals to 6, r is equals to 3. Yes, clear? Yes, ma'am. इसका मतलब वो कौन सी टर्म होगी? वो थर्ड टर्म होगी. r 3 होगा तो टर्म कौन सी होगी? टर्म होगी फोर्थ. अगर मुझे वो टर्म निकालनी होगी कि इतनी वैल्यू आएगी तो आप बोलोगे t 4 is equals to 11c3 x raised to power 8 minus 1 upon x raised to power 3. Right or not? Clear? Yes, ma'am. ठीक है तो हमने इतनी बात करी. अब हम क्या करेंगे? हम लोगों ने इस सेशन में क्या सीखा? हम लोगों ने इस सेशन में मिडिल टर्म्स के बारे में सीखा, ठीक है, और हमने टर्म कोफिशिएंट्स के बारे में सीखा. कौन से कोफिशिएंट्स? आपने बात करी कि जब x रेस्ट टू पावर 0 जाने की इंडिपेंडेंट टर्म होगी और इसको कॉन्स्टेंट टर्म भी कहते हैं, राइट, कि कॉन्स्टेंट टर्म होगी. और हमने बात करी कि जब हमारे पास कोई और x का कोई भी वेरिएबल होगा, लेट से n पावर होगी, उसका कोफिशिएंट मुझे निकालना होगा, राइट? Yes. तो अब आप लोगों को होमवर्क क्या करना है? अब आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस मैंने दिए हैं, प्लस आप लोग क्या कर सकते हो, व्हाट आई रिकमेंड, कि अपनी एनसीईआरटी को उठाइए और उसमें से सॉल्व करिए, राइट ना? सो दैट कि जब हमारा नेक्स्ट वीक में जो सेशन होगा, इसी वीक में जो अगला सेशन फ्राइडे को होगा, उस दिन वी कैन हैव योर डाउट्स फ्रॉम द बायनोमियल थ्योरम. एग्री? Yes, ma'am. किसी को कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट? नो मैम. ओके देन. नो मैम. ओके सो सी यू ऑल ऑन फ्राइडे. ओके मैम. बाय बाय.